ਇੰਨੇ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿੱਥੇ ਚਲੀ ਗਈ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਪਿੰਕੀ ਮੋਗੀ ਵਾਲੀ? ਜੋ ਤੇਰੀ ਤਕਦੀਰ ਮੈਂ ਉਸਕੀ ਫਰਿਆਦ ਨਾ ਕਰ, ਜੋ ਹੋਣਾ ਵੋ ਤੋ ਹੋਕਰ ਹੀ ਰਹਿਣਾ, ਇਸ ਲਈ ਕੱਲ ਕੀ ਫਿਕਰ ਮੈਂ ਆਜ ਕਾ ਸਮੇਂ ਬਰਬਾਦ ਨਾ ਕਰ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸੋਚਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਪਿੰਕੀ ਮੋਗੀ ਵਾਲੀ ਸਾਡੀ ਐਕਟਰ ਆ, ਹੈ ਨਾ, ਵੀ ਹੀਰੋਇਨ ਆ, ਬਟ ਪਿੰਕੀ ਮੋਗੀ ਵਾਲੀ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਆ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਹੋ ਗਿਆ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਪਿਆਰ, ਮੁਹੱਬਤ, ਇਸ਼ਕ, ਹਕੀਦਤ, ਮੌਤ, ਲੋਕੀ ਮੌਤ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਗਏ। ਤਿਆਰ ਹੋਈ ਕੁੜੀ ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਦਸਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਦੀ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ, ਹੈ ਨਾ, ਕੁਛ ਵੀ, ਇਹ ਰੈਂਡਮਲੀ ਚੀਜ਼ ਆ, ਵੱਡੀ ਪਿੰਕੀ ਮੋਗੀ ਵਾਲੀ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਤਾਰੀਫ ਦੀ ਗੱਲ ਸਮਝੂੰਗੀ ਕਿ ਕੀ ਮਤਲਬ ਪੀਪਲ ਕੋਰਲੇਟ ਮੀ ਇਨ ਦੈਟ ਵੇ, ਹੈ ਨਾ। ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਇੰਡਸਟਰੀ ਨੇ ਅਪਰੋਚ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਪਿੰਕੀ ਨੂੰ ਕਿ ਜਦੋਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਚਲੋ ਹਰ ਕਿਸੇ ਸਿਨੇਮਾ 'ਚ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਇੱਕ ਗਾਣਾ ਚੱਲ ਜੇ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਇੱਕ ਫਿਲਮ ਚੱਲ ਜੇ। ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਗਾਣਾ ਚੱਲਿਆ ਵੀ ਸਾਗਰ ਦੀ ਵੋਟੀ ਲੈਂਦੇ, ਇੰਡੀਗਾ ਚਲਾ। ਐਂਡ ਮੇਨ ਸਭ ਤੋਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕੁੜੀਆਂ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਗਰਲਸ, ਉਹ ਦੋ ਗੱਡੀ ਸਿੱਖ ਲੈਣਗੀਆਂ ਐਂਡ ਦੇ ਬਿਕਮ ਗੁੱਡ ਡਰਾਈਵਰ। ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਦੇ ਲਾਈਨ ਬੜੀ ਘੈਂਟ ਮਾਰਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਨਾ, ਖੱਬੇ ਖੱਬੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਦੱਬ ਕੇ ਕਲੱਚ, ਗੋਰੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਸੱਜੇ ਪੈਰ ਨਾਲ ਮਾਰਦੇ ਬਰੇਕ। ਸੋ ਪਿੰਕੀ ਕੀ ਸ਼ਾਇਰੀ, ਸੋ ਯੂਨੀਸਟਾਰ ਨੇ ਪਬਲਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਮਾਈ ਸ਼ਾਇਰੀ ਬੁੱਕ, ਵਿੱਚ ਕਲਮ ਹੈ, ਤਸੱਵਰ ਹੈ, ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਮੈਂ ਮਤਲਬ ਊਂਟ 'ਤੇ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਹਕੀਕਤ 'ਚ ਮਾਂ 'ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਉਹ 'ਚ ਮੇਰੇ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਮਦਰ ਦੀ ਫੋਟੋ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ 'ਤੇ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਹੈ ਗੱਲ, ਇੱਕ ਮੁੰਡਾ ਉਦਾਸ ਮੁੰਡੇ 'ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਕਿੱਥਾ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਔਰਤ, ਸਭ 'ਤੇ ਮਤਲਬ ਛੋਟੇ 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 ਜਿਹੇ ਮੈਂ ਐਸੇ ਪੈਟਰਨਸ ਲਿਖੇ ਹੋਏ ਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਮੈਂ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਵੀ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੈਂ ਸਾਹਿਲ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ ਨਿਊਜ਼ 18 ਪੰਜਾਬ। ਵੀ ਮੇਰੇ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਮੁਸਕਾਨ ਇਹ ਚੱਲਦੀ ਪਈ ਆ ਪਿਛਲੇ 15 ਕੁ ਮਿੰਟ ਤੋਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਾ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਹਾਂ ਮੈਂ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਵਾਲਾ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਦਿਲ 'ਚ ਨਾ ਪਹਿਲੀ ਸਵਾਲ ਆਇਆ ਕਿ ਇੰਨੇ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿੱਥੇ ਚਲੀ ਗਈ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਪਿੰਕੀ ਮੋਗੀ ਵਾਲੀ, ਜਿਹਨੂੰ ਲੋਕ ਇੰਨਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ। ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਤੋਂ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹਾਈਪ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋਈ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ 'ਤੇ ਨੀਰੂ ਬਾਜਵਾ ਦੀ ਫਿਲਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਿੰਕੀ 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 ਅਤੇ ਪਿੰਕੀ ਹੋਣ ਲੱਗ ਗਈ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਫਾਈਨਲੀ ਇੰਨੇ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਿੰਕੀ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਕਿੱਸੇ ਕਹਾਣੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਜ਼ੁਬਾਨੀਆਂ ਜ਼ਰੂਰ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਹੈਲੋ ਫਰੈਂਡ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਨਮਸਤੇ, ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਜੀ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਨੁਮਾਣੀ ਜੀ ਪਿੰਕੀ ਸੰਦਰੂਫ, ਪਿੰਕੀ ਮੋਗਿਆ ਲਈ ਨਿਊਜ਼ 18 ਦਾ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਥੈਂਕਸ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਹੋਸਟ ਹੈ ਸਾਹਿਲ ਜੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਕਿਲਕਾਰੀਆਂ ਮਾਰਨੇ ਨੇ, ਪਰ ਇਹਦਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗਿਆ ਮੈਨੂੰ ਜੀ, ਬਿਕੋਜ਼ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੋਣਾ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਖੁਸ਼, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਖੁਸ਼ੀ ਤਾਂ ਵੰਡ ਰਹੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਅੱਛਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਸਾਹਿਲ ਦੇ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਖੁਸ਼ੀ ਆਈ ਅਤੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਵੀ ਖੁਸ਼ੀ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਊਗੀ। ਇਹ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਕਾਰਨ ਇਸ ਕਰਕੇ ਵੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਪਿਛਲੇ 15 ਮਿੰਟ ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ 'ਤੇ ਬਿਜ਼ੀ ਸੀਗੇ, ਇੱਥੇ ਫੰਡ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਤਾਏ ਦਾ ਜੀ ਪੈਸੇ ਆਏ ਹੋਣ, ਕਿਵੇਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਹੱਸੇਗਾ ਯਾਰ। ਬਿਲਕੁਲ, ਦੇਖੋ ਪੈਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਪੈਸਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਰ ਪੈਸੇ ਬਿਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਨਸਾਨ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦਾ। ਪਰ ਹਾਂ, ਇਹ ਮਤਲਬ ਸਾਹਿਲ ਬੈਠਾ ਸੀ, 2 ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ, ਬਟ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬਲੌਗਸ ਵੀ ਲਏ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀਗੇ। ਹੋਰ ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ? ਬਸ ਆਲ ਗੁੱਡ, ਫਾਈਨ। ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕਿਵੇਂ ਨੇ? ਸਿਹਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀ ਆ ਹਜੇ ਤੱਕ ਤਾਂ। ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਅੱਜ ਕਿੰਨਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਖਿਓ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਕਿ ਪਿੰਕੀ ਮੋਗੀ ਵਾਲੀ ਫਾਈਨਲੀ ਸਾਡੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ 'ਚ ਆ ਚੁੱਕੀ, ਹੁਣ ਮੋਗੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਅਤੇ ਦੂਰ ਦਰਾਦੇ ਹੋ ਅਸੀਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵਾਲੀ ਨਾ ਬਣਾ ਦਿਓ, ਰਾਈਟ? ਇਟਸ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਬੀ ਪਿੰਕੀ ਸੰਧੂ ਐਜ਼ ਪਿੰਕੀ ਮੋਗੀ। ਸੋ ਇਟਸ ਅ ਰਿਕੁਐਸਟ ਟੂ ਆਲ ਦਾ ਪੰਜਾਬੀ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰਸ ਕਿ ਪਿੰਕੀ ਮੋਗੀ ਵਾਲੀ ਹੁਣ ਪਿੰਕੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵਾਲੀ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਇਟਸ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਬੀ ਕੁਆਇਟ ਨਾਈਸ, ਕਾਫੀ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਐਂਡ ਕੁਝ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਬੜੇ ਚੰਗੇ ਲੱਗੇ ਇਹ ਸੁਣ ਕੇ ਕਿ ਪਿੰਕੀ ਜੀ ਹੁਣ ਯੂ ਨੋ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਤੋਂ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕੁਛ ਸ਼ਾਇਰੀਆਂ ਅਤੇ ਕਹਾਣੀਆਂ, ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਅਤੇ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਲੱਗੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਯੂ ਨੋ ਇੱਕ ਐਕਟਰ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਸ਼ਾਇਰ ਬਣਦਾ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਯੂ ਨੋ ਰਾਈਟਰ ਪਲੱਸ ਸ਼ਾਇਰ ਬਣਦਾ, ਐਂਡ ਇਹ ਸ਼ਾਇਰੀ ਵਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਵੇਂ ਬਈ, ਤੁਹਾਡੇ ਕਦੋਂ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਆ ਇਹ, ਵੀ ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ ਆਪ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਪਿਛਲੇ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਤੁਸੀਂ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹੋ ਲਿਖਣ ਵਾਸਤੇ, ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬਾਂ 'ਤੇ ਵਰਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਵੀ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ, ਪਰ ਹੁਣ ਇੱਕ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਅਲੱਗ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਪੜ੍ਹਾਈ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਕਹਾਣੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਜਿਹੜੀ ਸਾਹਿਲ ਸ਼ਾਇਰੀ ਨੂੰ ਕਹਾਣੀਆਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦਾ ਪਰਸੈਪਸ਼ਨ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਹੈ। ਬਟ ਇਹ ਗੱਲ ਸਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਹਿਲ ਕਿ ਮੈਨ ਜਦੋਂ ਜਿਹੜੀ ਸਕੂਲ 'ਚ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੀ ਇਸ ICSE ਸੈਕਰਟ ਸਕੂਲ ਦੀ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੀ ਹਾਂ ਮੋਗੇ, ICSE ਪੈਟਰਨ ਦਾ ਸੀ, ਸਾਨੂੰ 7th ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਕੈਸੇ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਉੱਥੇ ICSE ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੋਗੇ 'ਚ ਇੱਕ ਹੀ ਉਦੋਂ ICSE ਸਕੂਲ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਆਮ ਟੋਕਿੰਗ, ਉਦੋਂ ਮੇਰਾ ਨਾ ਕੈਸੇ ਬੜਾ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਸਕੂਲ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰਾ ਐਸੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਵਾ, ਉਹ ਮੈਂ ਬੜਾ ਨਾ ਤੋਲ ਮੋਲ ਕੇ ਲਿਖਣਾ, ਜਾਂ ਆਈ ਡੋਂਟ ਨੋ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਰਾਈਟਿੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਜਾਂ ਕੁਦਰਤ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਦਾਂ ਦੀ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ। ਫਿਰ 9th ਕਲਾਸ 'ਚ ਜੂਲੀਅਸ ਸੀਜ਼ਰ ਸਾਨੂੰ ਵਿਲੀਅਮ ਸ਼ੇਕਸਪੀਅਰ ਦਾ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਦੈਟ ਆਈ ਗੋਟ ਸੋ ਮਚ ਇੰਸਪਾਇਰਡ ਫਰੋਮ ਵਿਲੀਅਮ ਸ਼ੇਕਸਪੀਅਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਮਤਲਬ ਇਹ ਗੱਲ ਡਿਸਕਸ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸ਼ੇਕਸਪੀਅਰ ਦੀ ਇੱਕ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਕਹਾਵਤ ਹੈ, ਕਹਿੰਦਾ
प्यार करते हो या नफरत करते हो, दोनों ही तुहाडे हक च हुंदे आ। क्योंकि वैन यू लव समवन, वो बंदा तुहाडे दिल च रहिंदा है, जां तुसीं नफरत करदे हो दिमाग च रहिंदा। कहिंदा वो बंदा तुहाडे विच ही वसदा है। उहदे विच फिर जज्बातां दी वी गल इहदे च आई है कि किद्दां दे गैरत ते जज्बात, कि तुहानूं अपने जज्बात की कदर होनी चाहिए। तो फिर मतलब उस च काफ़ी है, जे तुसीं मैनूं इजाजत दो तां मैं पढ़ के सुणाऊंगी तुहानूं। जरूर जरूर, मैं तुहाडी तुसीं मैनूं पढ़ के भी सुणायो। बट एक चीज़ मैं तुहाडे तों पुछना चाहुंदा आ, असी तो सोचते थे कि पिंकी मोगे वाली साड़ी एक्टर आ, है ना, भी हीरोइन आ, बट पिंकी मोगे वाली तो बहुत कुछ आ। मतलब कि आई बिलीव इन अलमाइटी कि जदों जदों उन्हें कुछ कराना होंगे, हूँ वो कहें ना, पहला नहीं होंगे सी जैक ऑफ ऑल ट्रेड मास्टर ऑफ नन, बट टूडेज़ वर्ल्ड जैक ऑफ ऑल ट्रेड मास्टर ऑफ सम, बिकॉज हूँ तो एक टाइम मल्टी टास्किंग की जॉब्स है, राइट। वो हूँ सिंगल टास्क वाले बंदे प्रैफर नहीं करते, वो कहें कि यू शुड भी इक्विप्ड। हूँ मैंने ये लगता कि एक बंद जो चार पाँच चीज़ा आदि वो कामयाब होगा आने वाले टाइम के। अगे हों नहीं चल रोटी नहीं बनाई आँगी, आई एम वेरी प्रोफेसनल इन माई वर्क। नो नाओ तो एक प्रोफेसन के भी चार पाँच ना डिफरेंट डिफरेंट काम करने पैंते हैं। हूँ आप मीडिया से ही ला लो, इफ यू ਉਹਨੂੰ ਬਲੌਗਿੰਗ ਕਰਦੇ ਆ ਬੱਚੇ, ਉਹ ਐਡੀਟਿੰਗ ਵੀ ਛੋਟੀ ਬਹੁਤ, ਮਤਲਬ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲ ਲੈਣ। ਦੈਟਸ ਵਾਈ ਜੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਦੂਜੇ 'ਤੇ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਉਹ ਕੰਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਉਂਦਾ। ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਹਾਊ ਦ ਲਾਈਫ ਇਜ਼ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਬੀ ਅਪਕਮਿੰਗ, ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਮਤਲਬ ਯਾਰ ਵਾਹ, ਬੜੀ ਨੌਲੇਜੇਬਲ ਗੱਲਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਵੈਸੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤਾ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਮਤਲਬ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟਲੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਸਟੱਡੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਲਿਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਐਕਟਿੰਗ ਵੀ ਆਪਣੀ ਤੁਸੀਂ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਦੈਨ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸੋ। ਵੈਨ ਆਈ ਸਟਾਰਟਡ ਮਾਈ ਕੈਰੀਅਰ ਇਨ 2006 ਆਈ ਐਮ ਅੰਡਰ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ, ਬਿਕੋਜ਼ ਡੀ ਡੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਕੈਰੀਅਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਬੀ ਸੀ ਏ, ਦੈਨ ਆਈ ਕੰਪਲੀਟਡ ਮਾਈ ਐਮ ਬੀ ਐਚ ਆਰ। ਆਫਟਰ ਦੈਟ ਜਦ ਮੇਰੇ ਡੈਡ ਪਾਸ ਅਵੇ ਹੋਏ 2014, ਦੈਨ ਆਈ ਕੰਪਲੀਟਡ ਮਾਈ ਲਾਅ ਫਰੋਮ ਖਾਲਸਾ ਲਾਅ ਕਾਲਜ ਗੰਗਾਨਗਰ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮੈਂ ਫ੍ਰੀ ਰਹੀ ਵਿੱਚ, ਹੈ ਨਾ। ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਬਿਕੋਜ਼ ਜਿਵੇਂ ਡਾਈਟੀਸ਼ੀਅਨਸ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬਹੁਤ ਡਾਈਟਸ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਆ, ਬਿਕੋਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਨਾ ਮਤਲਬ ਡਾਈਟੀਸ਼ੀਅਨਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਕਿ ਕਾਫੀ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਨਾ 6 ਮੰਥਸ ਦਾ ਡਾਈਟ ਦਾ ਕੋਰਸ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਰਾਈਟ। ਪਰ ਉਹ ਇੰਨੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਕਿ ਮੈਡੀਕਲ ਲਾਈਨ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੇ ਹੁੰਦੇ। ਫਿਰ ਆਈ ਸਟਾਰਟਡ ਕਿ ਮੈਂ ਆਈ ਸ਼ੁੱਡ ਪਰਸਿਊ ਮਾਈ ਡਾਕਟਰੇਟ ਆਫ ਨੈਚੁਰੋਪੈਥੀ। ਮੈਂ ਸਲਮ ਕਿਡਸ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਾਫੀ ਅਸੀਂ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਬਿਹਾਫ 'ਤੇ ਕਾਫੀ ਕੁਛ ਮੈਂ ਕਰਾਉਂਦੀ ਹਾਂ, ਹੈ ਨਾ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਮੇਨ ਮੇਰੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਯੰਗਸਟਰ ਪੀੜ੍ਹੀ ਡਿਪਰੈਸਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਲੋਨਲੀ ਰਹਿਣ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਪਰੈਸਡ ਹੈ। ਵੈਸਟਰਨ ਕਲਚਰ 'ਚ ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਪਿਲਸ ਵਗੈਰਾ ਖਾਂਦੇ ਆ ਫੋਰ ਦੈਟ, ਸੈਸ਼ਨਸ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰੀਜ਼ਨ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਇਕੱਲਾਪਨ ਕਾਊਂਟਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਸੋਲੀਟਿਊਡ ਇਜ਼ ਯੋਰ ਬੈਸਟ ਫਰੈਂਡ, ਜਿਹੜਾ ਇਕੱਲਾਪਨ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕਾਊਂਟਰ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਿਜ਼ੀ ਰੱਖ ਕੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕ੍ਰੀਏਟਿਵ ਬਣੋ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੱਕ ਆਰਟਿਸਟ ਹਾਂ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਲਾਸਟ 6 ਈਅਰਸ ਤੋਂ ਮੇਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਬਾਹਰ ਹੈ, ਅਤੇ ਤੋਂ ਮਤਲਬ ਆਈ ਐਮ ਸਟੇਇੰਗ ਅਲੋਨ, ਰਾਈਟ। ਚਾਹੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਾਲ ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਯਾਰ ਦੋਸਤ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਹੋ, ਈਵਨ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਬੋਏਫ੍ਰੈਂਡ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਇਫ ਆਈ ਐਮ ਟਾਕਿੰਗ, ਬਟ ਇੱਕ ਮੂਮੈਂਟ ਐਸਾ ਹੁੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਲੇ ਰਹਿਣਾ 24 ਘੰਟਿਆਂ 'ਚ, ਉਹ 8 ਘੰਟੇ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਲੇ ਸੋਣਾ, 3-4 ਘੰਟੇ ਤੁਸੀਂ ਦਿਨ ਚਰਿਆ ਇਕੱਲੀ ਕਰਦੀ, ਤੁਸੀਂ ਉਹ 16 ਘੰਟੇ ਇਕੱਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ, 8 ਘੰਟੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਟਾਈਮ ਸਪੈਂਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ ਜੋਬ ਕਰੋ, ਕੰਮ ਕਰੋ। ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਨੇਚਰ ਹੈ, ਨੇਚਰ ਕਿਉਰ ਇਟਸੈਲਫ, ਕੁਦਰਤ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ। ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਇਹ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਪੱਪੀਸ ਘਰੇ ਪਾ ਲਏ ਆ, ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪੈਂਪਰ ਕਰਦੇ, ਆਪਾਂ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੇ ਲੈ ਕੇ ਭੱਜ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਹੈ ਨਾ। ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਵਿਚਾਰੇ ਸਟਰੀਟ ਡੋਗਸ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿਓ, ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਬਿਮਾਰ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਆ। ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨੋਟਿਸ ਕਰੋ, ਜਿਹੜੇ ਬਰਡਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਮਤਲਬ ਔਰਥੋ ਦੀ ਲੋੜ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਜੈ ਉਹ ਮਤਲਬ ਇਟ ਹੀਲਸ ਇਟਸੈਲਫ। ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਂ ਦੇਖ ਲਓ ਡੋਗ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਰੱਖਦੀ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਹੁਣ ਐਟ ਏ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਡੋਗ ਦਾ, ਮੈਂ ਦੇਖਣਾ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਬਿਮਾਰ ਹੋਣਾ ਨਾ, ਉਹਨੇ ਵੀ ਖਾਣਾ ਛੱਡ ਦੇਣਾ, ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਲੋਕ ਇਹ ਬਿਮਾਰ ਹਾਲ 'ਚ ਨਹੀਂ ਯਾਰ, ਮੁਝੇ ਇਸ ਪੀਜ਼ਾ ਖਾਣਾ ਹੈ, ਮੁਝੇ ਉਹ, ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਖਾਂਦੇ, ਆਪਾਂ ਆਪਣੀ ਬੋਡੀ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ। ਉਹ ਦੇਖੋ 2-3 ਦਿਨ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ, ਵਿਦ ਇਨ 2-3 ਡੇਜ਼ ਸਹੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਹੁਣ ਜੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮੈਂ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਰਹੀ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ 'ਤੇ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਐਨਲਾਈਜ਼ ਵੀ ਕੀਤੇ, ਜੇ ਹੁਣ ਮੇਰਾ ਕਦੀ ਹੈਡਕ ਹੋਵੇ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਸਿੰਪਲ ਇੱਕ ਪਾਣੀ ਦਾ ਗਲਾਸ ਲੈਣਾ। ਵਾਟਰ ਇਟਸ ਅ ਵਾਟਰ ਹੈਵ ਅ ਮੈਮਰੀ, ਪਾਣੀ 'ਚ ਮੈਮਰੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਪਕੜੋ। ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਚਾਰਜ ਵਾਟਰ, ਵਾਟ ਇਜ਼ ਚਾਰਜ, ਉਹਦੇ ਵਾਟਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸੈਲਸ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਵਾਈਬਸ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਦਿਸ ਵਾਟਰ ਇਜ਼ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਡਿਟੋਕਸ ਆਲ ਦਾ ਟੋਕਸਿਨਸ ਫਰੋਮ ਮਾਈ ਬੋਡੀਜ਼, ਰਾਈਟ। ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਰੈਵੋਲਿਊਸ਼ਨ ਵੀ ਹੋਏ ਆ, ਉਹਦਾ ਮੇਨ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਯੂ ਡੋਂਟ ਨੀਡ ਐਨੀ ਫੰਡਸ, ਯੂ ਡੋਂਟ ਨੀਡ ਐਨੀ ਫਾਈਨੈਂਸਿਸ, ਰਾਈਟ। ਯੂ ਨੀਡ ਓਨਲੀ ਰੈਵੋਲਿਊਸ਼ਨ ਕਿ ਟੂ ਮੇਕ ਦਾ ਮਾਇੰਡ ਫਰੇਮ ਆਫ ਪੀਪਲ ਚੇਂਜ, ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਸੋਚ ਕਿੱਦਾਂ ਬਦਲੀ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਸੋਚ ਬਦਲੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਨੌਲੇਜ ਦੇ ਕੇ, ਨੌਲੇਜ ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ, ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਲਰਨਿੰਗ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈ ਜਾਂ ਮਤਲਬ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਅਦਾਰੇ ਆ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਜਦ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕਜੁੱਟ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨਾ ਨਾ। ਹੁਣ ਬਹੁਤ ਜਿਵੇਂ ਇਫ ਯੂ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਨੈਲਸਨ ਮੰਡੇਲਾ ਜਾਂ ਸੋ ਮੈਨੀ, ਜੋ ਮਤਲਬ ਉਹ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਗੱਲ ਚਲੀ ਜਾਊਗੀ ਕਿ ਮਤਲਬ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗੂਗਾ, ਬਟ ਇਹ ਗੱਲ ਸੱਚ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਰੈਵੋਲਿਊਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿਉ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪਊ। ਜਿਹੜਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਇਨਸਾਨ, ਉਹ ਆਪਣੀ ਰੋਟੀ ਆਪ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਉਹ ਵਰਕ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਹੀ ਦੱਸੋ ਕੁਛ ਕਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਉਹਦੀ ਮੈਂਟਲ ਐਬਿਲਿਟੀ ਖੋਲ੍ਹ ਲਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਇਹ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਉਹਦੀ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਲੋਅ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦੇ ਦਾ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਐਕਸ ਵਾਈ ਜ਼ੈਡ ਕੋਈ ਏਜ 'ਚ ਆ ਕੇ ਤੁਹਾਡਾ
कॉन्फिडेंस लो नो प्रॉब्लम, वड्डा जा शीशा रखो उहदे नाल गल्लां बातां करो। तुसीं इह सोचो कि जिहड़ा मिरर है उह तुहाडी ऑडियंस है, दिन ब दिन एज ए एक्टर्स असीं डिस्क मतलब रिहर्सल्स करदे आ, उह ऑटोमैटिकली तुहाडा अज कल परसों एक मतलब तुहाडा बूस्टअप हो जाता कॉन्फिडेंस। तुसीं देखो लाइफ इज़ फॉर लिविंग नॉट फॉर गिविंग, जो मैं अपना मेन मेरी टैगलाइन भी है। तो मैंने ये होंगे कि जिंदगी एक बार मिलनी है, सबनों बड़े कौड़ा सच्चा चले जाना पर दुनिया से छाप छड के जाओ। तो पीपल शुड नो कि तुसी दुनिया ले की कीता, जिनिया राइटिंग्स होंगे दुनिया के कलम कभी नहीं किसी की गुलाम होंगी, तो कलम नू कभी कोई गुलाम कर ही नहीं, विचार हमेशा जिंदा रहेंगे। इंसान तो आते जाते एक टाइम है, कोई 50 साल जो लिया, कोई 70, कोई 80 साल, कोई 100 साल जो लिया। हूँ जे आप हूँ आप लोग वैसटर्न कल्चर की कॉपी करते हैं, हम जिमें जैपनीज़ की एक बड़ी बुक फेमस है इकागाई, राइट, उस की है वो कहें कि जिंदगी जीने का नज़रिया, तुसीं डेली किस लिए उठ रहे हो, आइदर तुसीं कुछ भी करो, चाहे गार्डनिंग करो, डांसिंग करो, कुछ एक्स वाई जेड कुछ करो, उहदा मेन है तुहानूं जिहड़ा जिंदगी जीण लई कोई जरिया चाहिए, वो जरिया बिजी रखो अपने आप नूं। तो उहदे विच कहिंदे वह लोग ना फिजिकल फिट बहुत रहिंदे जो पैरां पर बहुत बैठ गए, एंड डू यू बिलीव कि 90 ईयर्स दीआं लेडीज़ कंसीव करदी है। सो दिस इज़ हाउ मतलब इट्स गोइंग, इफ यू टॉक जो तुम जैपनीज कल्चर से जाओ ना, क्योंकि मैं तो देखो जो तुम बुक लिखते हो तो पढ़ना भी बहुत पैंता नो डाउट, तो मैं बहुत सारिया चीज़ा बिकॉज मैं मेन हैल्थ पर फोकस करती हूँ कि वट आर द डिफरेंसिज, बिकॉज उहदे विच ये है कि तुहानू मेंटली स्ट्रोंग होना बहुत जरूरी है। कहता कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, क्योंकि हार मानने वालों की नौका कभी पार नहीं होती। वाह, सो साडे नाल एक मोटिवेशनल स्पीकर भी मौजूद ने पिंकी जी। आई थिंक ये बड़ा एक वधिया सैशन जाना था, बट जिवें तुसीं हुणे राइटिंग दी अपनी गल कीती, मेरे ख्याल तो तुसीं जिदा दी राइटिंग लिखी हुई है ना, तुसीं जिदा दी पोइट्री जिदा दी शायरी तुसीं लिखी हुई है, ये नॉर्मली जिहड़ा यूथ हैगा स्पैशली यंगस्टर्स बड़ा रिलेट कर पाते हैं, है ना, एंड तुसीं भी मे बी शायद उदां दा माइंडसैट रख के या चीज़ां नूं ऑबजर्व करके या फील करके ये तुसीं चीज़ लिखी हुई है ना। बट ये पिछे ना एक चीज़ होंदी है कि असीं जे प्यार च पए होंदे आ या साडा भी दिल टुट्टिया होंदा, क्योंकि मोस्टली राइटर ना कितने कितने दिल तो पक्का टुट्टिया ही होंदा, ए है गल हैगी है, ये बथेरे लिखारियों को असीं बह लिया। पिंकी का दिल कदों टुट्टिया ही? देखो ये तो हुण डज नॉट मीन 5 फिंगर्स आर नॉट ऑलवेज द सेम, ठीक है। देखो दिल टुटने वाली गल ही, क्योंकि जब कोई भी इंसान थोड़ी जिंदगी आंदा वो कुछ ना कुछ सिखा के जाता है। देखो ये तो राइटर लिखण वाले ने कहता दिल टुट गया, दिल का काम सिर्फ सर्कुलेशन ऑफ ब्लड सप्लाई है, राइट, पढ़िया विच विच कहानियां तुसी एदा दी उर्दू तुसी यूज की, बट आई एम टॉकिंग, मैं उस चीज ते आनी है, जब थोड़े ना थॉट्स खेलते हैं, थॉट्स खेलते हुण मान लो कि जिहड़ी इसमें शायरी दे विच मेरे 4 सेपरेशन है, पहला आंदा फलसफे, राइट, सैकेंड इज़ प्यार, दैन हकीकत, एंड दैन इज़ जिंदगी, राइट। उहदे विच तुसीं देखो मैं फिलोसफी पहले नंबर ते रखी है जिंदगी बात तो, क्योंकि मैनूं इह लगदा हरेक इंसान अपने आप च फिलोसफर है, राइट, उहदे हरेक बंदे ते कोई ना कोई, क्योंकि जिड्डा मर्जी कहिंदा कोई माड़ा बंदा ना, वह भी तुहानूं कुछ चंगी चीज़ सिखा जांदा है। इह हुण मैं एक पॉजिटिव थिंकर हाँ, मैं उस तो माड़ी मतलब जे कोई बंदा कहिंदा बहुत बुरा है, मैं उहनूं कहूं तुहाडे लई बुरा पर मेरे लिए चंगा सी, क्योंकि मैं उहनूं पॉजिटिव तरीके नाल देखिया, ठीक है। हुण एक मैं पॉजिटिव एक नैगेटिव बंदा मेरे, वह मैनूं कभी चंगा कहूगा ही नहीं, बिकॉज उहदी माइंड फ्रेम सैट बनिया उदां दा। हुण जिहड़ी इह च मैं जो वोकैबलरी जां शायरी मैं इह च चूज़ कीती है, बिकॉज शब्द तो हुई सी, अल्फाज तो हुई सी, उहनूं लिखण दा नज़रिया डिफरेंट सी, तुहाडे तो मैं कुछ फील कीता जां कुछ मेरियां फीलिंग्स कुछ तुरदे जाते मैं फील किया, वो सारिया चीज़ा आहिस्ते आहिस्ते आदि रही। हूँ प्यार की गल की अजक यंगस्टर की, देर इज़ अ लॉट ऑफ डिफरेंस बिटवीन प्यार मुहब्बत एंड इश्क, बिकॉज प्यार एक मतलब आप कह अट्रैक्शन है, इट्स इनफैक्चुएशन, इट्स अ फस्ट दिलकशी जिन्होंने फस्ट मुकाम कह दें, आफ्टर दैट इट इज़ गोइंग टू बी ओन्स, ओन्स आ गई, ठीक है, तुम ख्वाबा च सोच रहे हो, फिर अकीदत आ गई, तुम उत्ते ट्रस्ट कर लग गए, फिर इबादत आ गई, उसकी तुम पूजा कर लग गए, फिर उत्ते मुहब्बत कर लग गए, फिर वो जनून च पै गए, लास्ट मुकाम इश्क का की हैगा मौत, तुम उस इंसान लिए सब कुछ छड़ के मरण लिए तैयार हो गए। सो देखो ना पहला प्यार फस्ट मुहब्बत 5वां 6वां स्टैप 5th स्टैप आ गया, फिर जिहड़ा इश्क दे 7 मुकाम मौत तो बाद इश्क है, मतलब हुण तुसीं देखो वट इज़ द डिफरेंस बिटवीन, जो अजकल दे मैं यंगस्टर्स नूं भी कहनी है, उन्हों तुरे जाते कोई भी चीज़ पसंद आ जाती है, हो सकता कि अज मेरे शब्दों तो किसी को मेरे ना प्यार हो जाए, राइट, मेरी गलबात तो प्यार हो गया, जा कद मान लो 2 लड़का लड़की खड़े हो कहते नहीं यार वो कॉफी शॉप पर जाना लोगों हो गया हो गया प्यार हो गया मतलब साहिल साहिल नु ही कॉल करियो सारे जाने हो गया प्यार हो गया, ये प्यार मोहब्बत इश्क कीदत मौत लोग की मौत तक पहुंच गए It's going to be quite good. देखो एक अद्धा कोई कुएं दे कोल खड़ा होना है
मतलब जिहड़ी ये गल है कि अच्छा आफ्टर दैट मतलब मैनू ये है कि जिहड़ी यंगस्टर्स उन्हां दा कसूर नहीं, उन्हां नूं डिफरेंशिएट ही नहीं पता, वो प्यार दे टॉपिक ते रहिंदे, अज अच्छा लग रहा हुण मान लो तुहाडे कोई एक्सपीरियंस पर्सनल इदां दा होऊगा, बैठे हो तुसीं अज तुहानूं कोई अच्छा, कल नूं बंदा कहिंदा सॉरी साहिल मुझे अज कॉल मत करना, वो फिर तुसीं उहनूं की परसैप्ट करोगे, मेरी मतलब मेरी गलती दा दसो, तुसीं अपनी गलतियां खामियां लभदे रह जांदे हो, उहदे विच उहनां दा मतलब उहदा कसूर नहीं सी, बिकॉज़ जिद्दां उहनें देखिआ शायद तुसीं उहनूं होर तरीके नाल देख रहे सी, उह तुहानूं होर तरीके नाल एनालाइज़ कर रही सी, पर मैं उन्होंने कहता प्यार तो बाद टाइम दो, डेटिंग एक कंसैप्ट वैसटर्न कल्चर तो चलिया, वो अच्छा कंसैप्ट है, देखो जो तुसी डेटिंग ते किसी ना जाने हो तुसी अगले नू मौका दे रहे हो दी गलबात समझन दा, जिवें तुसी हुण तुसी अगर आपां इन्हां दी प्रिंस हैरी हुणां दी गल कर लईए, एलिजाबेथ दे ग्रैंड सन दी, वो एक नॉर्मल डेटिंग ही करते करते वो प्यार च पए है, सिंपल इंस्टाग्राम तो फॉलो किया जब तुसी उन्हां नू देखो वो, पर उन्होंने टाइम दिता एक दूजे नू ना, वो शी डिडंट फील कि आई एम एज एन एक्ट्रेस जां एक प्रिंस है, राइट, वो एक नॉर्मल तरीके ना उन्होंने देखा कि साड़ी निभ सकती है नहीं निभ सकती, गो हैड वी विल गैट सैपरेटड, राइट, वो तुसी मैं अजकल दे यूथ नू ही कहनी है कि प्लीज़ किसी के दिल तोड़न नाल जो आ चीज़ों पुरानियां चीज़ें खत्म हो चुकी हैं कि मैं खून से खत लिखता हूँ, मैं तेरे लिए ये करता हूँ, इट्स ऑल बिकॉज वक्त वक्त के नज़रिए नाल सारियां चीज़ें अज अपना टाइम 21st century जो ने वो चीज़ें पॉसीबल नहीं हैगी, इट्स अ रियलिटी, राइट, तुसी उन्हों टाइम दो, नहीं कोई आता तुसी एज ए फ्रेंडली नेचर च अगले ना मतलब बैकआउट हो, मैं कहनी हूँ दो ही रिश्ते है दुश्मनी ते प्यार दा, दुश्मनी कदी नहीं किसी ना हुंदी, दुश्मनी निभाउणी बहुत औखी है, ठीक है, तुहाडी विचारां दी लड़ाई हो सकती है, जे मैनूं कोई गलत कहिंदा कोई मेरे कमेंट्स करदा इदां दा, मैं कि ठीक है वो उहदी परसैप्शन है, उहनूं लग्गिआ पता नहीं उहदा अपना नज़रिया, मैं कदी इस चीज़ ते पंगा नहीं लैंदी, क्योंकि मैं देखो दुश्मन बनण लई तुहानूं उहदा बराबरी दा होना चाहीदा, हुण कोई भी बंदा बैठा कुछ भी कमेंट उहदा की लगना, उहदे तां सिर्फ एक वर्ड टाइपिंग दिया, पर उहदा पूरा राइट है वो कमेंट करे, बिकॉज ठीक है कि वह अज मतलब एक लिबरल कंट्री दे विच रह रिहा, बट जे तुहानूं कोई चीज़ चंगी लगदी है ना, प्लीज़ अपनी ईगो नूं पासे करके चंगा भी लिखना सिख्या करो, मैं हुण मेरे जिवें मान लो 4.5 million फॉलोअर्स है, जो हम 1000 के कमेंट चंगा आया, दो के कमेंट ऐसे आते हैं कि जेडे कहते हैं सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बनना चाहते हैं, सानू कोई क्यों नहीं देख रहा, वो दे विच दे स्टार्ट है ना लुकिंग देम सर, फिर मैं ये लगता होंगे आई डोंट बॉदर दैट्स देयर परसैप्शन, हुण जी आप गल करते प्यार, प्यार तो बाद मुहब्बत, मुहब्बत की कहती है, क्योंकि प्यार एक दूजे ना अट्रैक्शन की गल है, तो मुहब्बत की जाती है, मुहब्बत आप एक दूजे ना करते हैं, कहता मुहब्बत में आपको आपसे आपकी कदर भी है उसकी कदर भी है, आपको अपने से भी प्यार उससे भी प्यार है, तुसी एक दूजे की केयर करते हो, राइट, वो मुहब्बत है, पर उस तो बाद जिहड़ा तीजा स्टैप आउंदा इश्क दा, कहिंदा उहदे विच फिर मतलब इश्क दे विच फिर उहदी कदर है, उहदी ही प्रभाव है, उहदे लई सब कुछ है, वो जिहड़ा आशिक हुंदा है ना वो सब कुछ मतलब गुमनाम जा हो के वाल जे मतलब ये रियल अज दे टाइम ये रियलिटी है, वो कहिंदे नंगे पैरी भजदा है, वो कहिंदा ना एक बहुत अच्छी कहावत सी कि एक कुड़ी किसी मुंडे नूं बुलाउंदी है, वो कहता है कि तू रो क्यों रहा है, कहिंदा कि कल मैनूं उहने बड़ा बदतमीजी ना ऐ कीता ये कीता फिर फ्रेंड नूं ट्रीट कर रहा है, कहिंदा तू अज फिर क्यों रो रहा, कहिंदा अज फिर मुझे बुलाया, मतलब आशिक सीगा, हुण देखो वो तुसीं अपने आप नूं लक्की फील करो गाइस कि जिहदे लई वो आशिकी हो रही है, बिकॉज वो बहुत घट लोग है जां बहुत किस्मत वाले हैं मैं मानती हाँ, पर जिवें हुण पुराने आशकां दी गल करिए इश्क अपने आप से मुकम्मल है, हीर रांझा दी गल करो, सस्सी पुन्नू, सोनी महीवाल, रोमियो जूलियट, ही मतलब जिवें मिर्जा साहिबा, वो जिन्हें भी आशिक होए वो मौत दे मूँह च जाके वो दुनिया तो मतलब कहते फिरदौस की बाहों में जा बसे, दैन उन्हां दी वो गलबात हुई, तो ये रियलिटी है ना कि सत मुकाम पूरे होके उन्होंने इश्क होए। खांग होगी कैप्चर करो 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 बट बड़ी चंगी लग रही है मैनू ये ना कॉन्वर्जेशन, बट मैनू एक गल दसो कि फिल्म तो बाद कितने गायब सी तुसी ਜਦੋਂ ਪਿੰਕੀ ਮੋਗੇ ਵਾਲੀ ਐਨੀ ਯੂ ਨੋ ਚੱਲੀ ਜਦੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਪਾਸੇ ਹੋਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਪਿੰਕੀ ਮੋਗੇ ਵਾਲੀ ਪਿੰਕੀ ਮੋਗੇ ਵਾਲੀ, ਅਸਲ 'ਚ ਪਿੰਕੀ ਮੋਗੇ ਵਾਲੀ ਕਿੱਥੇ ਚਲੀ ਗਈ ਸੀਗੀ? ਮੈਂ ਉਹ ਅੱਗੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਇਸ ਇੰਟਰਵਿਊਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਕਿ ਪਿੰਕੀ ਮੋਗੇ ਵਾਲੀ ਮੈਨੂੰ ਆਫਰ ਆਈ ਉਸ ਮੂਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬਟ ਉਹ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਕੁੜੀ ਦੀ ਹੋਣ 'ਤੇ ਫਿਲਮ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਬਿਕੋਜ਼ ਬਤਰਾ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨਸ ਆਰ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਨੋਨ ਟੂ ਮੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮਤਲਬ ਅੱਗੇ ਫਰਦਰ ਇਨ ਫਿਊਚਰ ਹੁਣ ਆਈ ਡੂ ਹੈਵ ਮਾਈ ਓਨ ਪਿੰਕੀ ਮੋਗੇ ਵਾਲੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਹਾਊਸ ਜਾਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਕੁੜੀ ਦੀ ਹੋਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਪਿੰਕੀ ਮੋਗੇ ਵਾਲੀ ਬਣੂਗੀ ਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਮਰਸ਼ਲਾਈਜੇਸ਼ਨ 'ਚ ਚਲੀ ਗਈ, ਉਹ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਣੀ, ਉਹ ਮਤਲਬ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਬਾਕਸ ਆਫਿਸ ਤੋਂ ਸੁਪਰ ਫਲੋਪ ਗਈ ਸੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿਤਾ ਸੀਗਾ ਨੋ ਮਤਲਬ ਆਈ ਡੋਂਟ ਹੈਵ ਐਨੀ ਇਸ਼ੂ ਵਿਦ ਆਲ
दोज पीपल, बट जिहड़ा मतलब असलीयत हुंदी है जो इंसान दे सामने आउंदी है, रियल इज ऑलवेज रियल, राइट। फिर उस तो बाद मेरी जट इन मूड आई, दिल दिल दरे आए, धर्मयुद्ध मोर्चा आए, उस तो बाद मेरे अपने अपने मतलब फिल्मां थिएटर च रिलीज़ हुई, मतलब इन अपकमिंग प्रोजेक्ट्स मेरा मतलब वेरी सून आई एम स्टार्टिंग माई ओन बंगला मूवी, बंगाली एंड हिंदी मूवी असी कर रहे हैं हुण तुहाडे राही, पता नहीं किन्ने लोग मैनू अप्रोच कर सकते हैं फिल्मों लई, तां आई डोंट माइंड इट आउट, बट उहदे विच मैनू आंदा रियलिस्टिक तुसीं जे पंजाब की गल करते तो पंजाब की गल करो, जे तुसीं बॉलीवुड की गल करते हो बोल, क्योंकि हरेक चीज़ का एक अपना फ्रेम है। तुसीं हुण मान लो पंजाब च बैठे तुसीं हॉलीवुड लैवल की फिल्म नहीं बना सकते, जे बनाती वो बिल्कुल किसी लोगों ने एक्सैप्ट नहीं करनी, हरेक का अपना जॉनर, हरेक का अपना टेस्ट है, हरेक की अपनी ऑडियंस है। जे हुण मेरे फॉलोअर्स है उत्त जिहड़ी शेरो शायरी मेरी हिंदी एंड उर्दू जुबान च मोस्टली हुंदी रही, इस करके मेरे ऑल ओवर वर्ल्ड फॉलोअर्स बने ना, बिकॉज द जुबान लोगों को समझ आती रही है। जे मान लो वो मेरी जुबान कल्ली पंजाबी हुंदी तां पंजाबी जिन्नी पंजाब च ऑल ओवर वर्ल्ड ऑडियंस है उही टारगेट कर पाउंदे। जदों भी उस टाइम ते 5-7-8 साल पहला जदों फिल्म आई तां जो डायलॉग चलना शुरू होया पिंकी मुगे दी, मेरे ना नौन च कुछ दोस्त वो सीगे, तो जिवें हुण किसी कुड़ी ने जाना है ना, भी कोई कुड़ी जिवें तैयार हुई है, तैयार हुई कुड़ी हुण जिवें कह रहे ना कि दस मैं किवें दी लग रही है ना, कुछ भी ये रैंडमली चीज़ आ, तो कहने ठीक लग रही है, कहने नहीं नहीं तू मैनूं दस के ना वड्डी पिंकी मुगे वाली। मैं अपनी तारीफ की गल समझूंगी कि मतलब पीपल कोरिलेट मी इन दैट वे, है ना, अच्छी गल है। मतलब तुसी कदी ये चीज सुनी है, तुसी कदी चीज उस तो बाद फिल्म आने तो बाद जिद्दां, क्योंकि ऐदां दे किस्से कहानी तो मैं बहुत सुने हैं ਜਿਹੜਾ ਡਾਇਲੋਗ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਪਰਟੀਕੂਲਰ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਵੱਡੀ ਪਿੰਕੀ ਮੁੰਡੀ। ਜਿਵੇਂ ਮਦਰ ਮੇਰੀ ਫੈਮਿਲੀ US ਹੈ ਕਿ ਮਦਰ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਮੇਰੀ ਮਦਰ ਕੁਛ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਸੁਣਦੇ ਆ ਜਾਂ ਜੋ ਸੌਂਗਸ ਵਗੈਰਾ ਹੈ ਨਾ ਸੁਣਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਬਿਕੋਜ਼ ਮੈਂ ਮਨੀਸ਼ ਭਾਅ ਜੀ ਐਂਡ ਬੱਬੂ ਮਾਨ ਭਾਅ ਜੀ ਵੀ ਆਲ ਆਰ ਐਸੋਸੀਏਟਡ ਵਿਦ ਟੂਗੈ ਆਲ ਟੁਗੈਦਰ, ਜਿਵੇਂ ਬੱਬੂ ਮਾਨ ਸਟੋਰਸ, ਕੈਫੇਜ਼ ਵਗੈਰਾ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਐਸੋਸੀਏਟਡ ਆ, ਅਤੇ ਆ ਚੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਗਾਣੇ ਦਿੱਤੇ, ਹੈ ਨਾ, ਮਤਲਬ ਵੀ ਹੈਡ ਅ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਟੀਮ, ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਹੁਣ ਅਗਰ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕਿ ਬੱਬੂ ਭਾਅ ਜੀ ਦੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬੜੇ ਹੀ ਬੜੇ ਐਰੋਗੈਂਟ ਨੇਚਰ ਦੇ, ਬਟ ਹੀ ਇਜ਼ ਅ ਵੈਰੀ ਨਾਈਸ ਪਰਸਨ, ਹੈ ਨਾ। ਮਨੀਸ਼ ਭਾਅ ਜੀ ਇਜ਼ ਅ ਪਿਓਰ ਸੋਲ, ਜੀ ਮਤਲਬ ਮਨੀਸ਼ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਦੇਖੋ ਪਿਓਰ ਸੋਲ ਅਤੇ ਐਰੋਗੈਂਟ ਬੰਦੇ ਦੀ ਨਾ ਬਣ ਸਕਦੇ, ਦੋਨੇ ਹੀ ਪਿਓਰ ਸੋਲਸ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹੈ ਨਾ। ਉਹ ਦੇਖਣ ਦਾ ਨਜ਼ਰੀਆ, ਮੰਨ ਲਓ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਲੜਦੇ ਦੇਖ ਲਿਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਬੜੀ ਲੜਾਕੂ ਆ, ਹੁਣ ਉਹ ਲੜਾਕੂ ਹੀ ਸਾਰੀ ਫੇਮਸ ਹੋ ਗਈ, ਬਟ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦੇਖਿਆ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਰਾਹੀਂ ਪੀਪਲ ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਯਾਰ, ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਇੰਟਲੈਕਚੁਅਲ ਆਲਸੋ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਬਹੁਤ IAS IPS ਤੋਂ ਸੁਣਿਆ, ਉਸ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਈਵੈਂਟ ਵੀ ਹੋਇਆ, ਸੋ ਮੈਨੀ ਇੰਡਸਟਰੀਅਲਿਸਟ ਕੇਮ ਦੇਅਰ, ਈਵਨ ਸੀਨੀਅਰ ਐਡਵੋਕੇਟਸ, ਐਡਵੋਕੇਟ ਜਰਨਲ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬਿਊਟੀ ਵਿਦ ਬ੍ਰੇਨ, ਦੇ ਗਿਵਨ ਮੀ ਦਾ ਨੇਮ ਬਿਊਟੀ ਵਿਦ ਬ੍ਰੇਨ। ਤੋ ਆਈ ਰੀਅਲੀ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਦਿਸ ਥਿੰਗ, ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਾਊਡ ਫੀਲ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸਮਵਨ ਸੇਜ਼ ਦੈਟ। ਐਂਡ ਜਦ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਜਦ ਮੇਰੇ ਮਦਰ US ਸੀ, ਇੱਕ ਸਟੋਰ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹੇ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹ ਕੋਈ ਗੱਲ ਚੱਲੀ, ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ਾਇਰੀ ਹੈ ਨਾ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਕੁੜੀ ਬੋਲਦੀ ਆ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪ ਇਸਕੋ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, ਮਤਲਬ ਮੰਮੀ ਸੁਣ ਰਹੇ ਸੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਆਂਟੀ ਪਿੰਕੀ ਮੋਗੇ ਵਾਲੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਯੂ ਨੋ ਕਿ ਦੈਟਸ ਮਾਈ ਡੋਟਰ, ਕਹਿੰਦੇ ਆਪ ਝੂਠ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ, ਮਤਲਬ ਮਾਈ ਮੋਮ ਕਾਲਡ ਮੀ ਦੈਟ ਮੂਮੈਂਟ ਵੀਡੀਓ ਕਾਲ 'ਤੇ, ਐਂਡ ਦੇ ਗੋਟ ਸੋ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼, ਜੋ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਦੋ ਮਿੰਟ ਬੰਦਾ ਉਹ ਹੈਂਗ ਜਿਹਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਦੇਖੋ ਜੋ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਆ, ਚਾਹਣ ਵਾਲੇ ਆ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦਾ ਕੱਦ ਕਿੰਨਾ ਉੱਪਰ ਹੁੰਦਾ, ਲੋਕ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਐਕਟਰ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਹੋਵੋ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹ ਬਿਊਟੀ ਵਿਦ ਬ੍ਰੇਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ, ਹਾਂ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਬਹੁਤ ਸਾਹਿਲ ਪ੍ਰਾਊਡ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਬੱਚਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਪਰ ਜਦ ਮਾਂ ਬਾਪ ਬੱਚੇ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਜਾਣੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋਣ ਤਾਂ ਉਹ ਇੱਕ ਪ੍ਰਾਊਡ ਮੂਮੈਂਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪੇਰੈਂਟਸ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਫਿਰ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ, ਐਸੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਿ ਪਿੰਕੀ ਦੀ ਲਾਈਫ 'ਚ ਸਟਰਗਲ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਜਾਂ ਪਿੰਕੀ ਨੇ ਕਦੀ ਸਟਰਗਲ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ, ਅਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਸਟਰਗਲ ਆਉਂਦੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਝੱਖੜ ਹਵਾ ਵਾਂਗੂ ਨਾ, ਮਤਲਬ ਉਹ 'ਚ ਤੁਰਨਾ ਸਿੱਖ ਲਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਦੀ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਂ ਬੋਦਰ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ, ਇੰਨਾ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਤੇ ਬਰਡਨ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਨੋਰਮਲ ਰਫਤਾਰ ਨਾਲ, ਜਿਵੇਂ ਆਮ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਰਫਤਾਰ ਹੈ, ਤੁਰਦੇ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਲਾਈਫ ਇਜ਼ ਅ ਜਰਨੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇੱਕ ਜਰਨੀ 'ਚ, ਜਰਨੀ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ ਤੁਰਦੇ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਰੁਕ ਗਏ, ਕਹਿੰਦਾ ਖੜਿਆ ਪਾਣੀ ਵੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਸਮੈਲ ਮਾਰਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਰਫਤਾਰ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਪਾਣੀ ਦੀ ਰਫਤਾਰ, ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਸਮੁੰਦਰ ਨੂੰ ਰੁਕਿਆ ਦੇਖਿਆ, ਉਹ ਆਹਿਸਤਾ ਆਹਿਸਤਾ ਆਪਣੀ ਚਾਲ ਨਾਲ ਚੱਲਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਸਮੁੰਦਰ ਜਿੰਨੇ ਗਹਿਰੇ ਹੋ ਜਾਓ, ਕਿ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਰਾਹ ਛੁਪਾਈ ਬੈਠਾ, ਕਿ ਇਫ ਯੂ ਵਾਂਟ ਟੂ ਸਕਸੀਡ ਇਨ ਦਿਸ ਲਾਈਫ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸੀਕਰੇਟਸ ਛੁਪਾਉਣੇ ਆਉਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ। ਬਿਕੋਜ਼ ਸਮਟਾਈਮਸ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਫਿਊਚਰ ਪਲਾਨਸ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਬਿਕੋਜ਼ ਕਈ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ, ਕਈ ਤੁਹਾਡੇ ਬਹੁਤ, ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਮੋਸਟਲੀ ਕਹਿੰਦੀ ਆਪਣੇ ਖੰਭ ਕੱਟਦੇ ਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਬੇਗਾਨੇ ਨਹੀਂ ਕੱਟਦੇ। ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਮੈਂ 'ਚ ਸ਼ਾਇਰੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਹਕੀਕਤ 'ਚ, ਕਹਿੰਦਾ ਸਭ ਕੁਛ ਮਤਲਬ ਕਾ ਹੈ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ, ਸਭ ਕੁਛ ਮਤਲਬ ਕਾ ਹੈ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ, ਵੋ ਵਕਤ ਚਲਾ ਗਿਆ ਜਬ ਲੋਕ ਹੋਤੇ ਥੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ, ਵੋ ਮੰਜ਼ਰ ਬਹੁਤ ਅਜੀਬ ਹੈ ਜਬ ਬੇਗਾਨੇ ਆਪਣੇ ਕਰੀਬ ਹੈ,
आजकल तो खून को पानी होते देखा है, पिंकी ने अपनों को गैरों की बाहों में रोते देखा है, कहता तुम किस सफ़र में, ऐ मेरे दोस्त तुम किस सफ़र में वफा की बात करते हो, हमने तो हम सफ़र को भी बेवफा होते देखा है, हमने तो हम सफ़र को भी बेवफा होते देखा है। वाह, दिस इज़ इस तरह दियाँ कोरिलेशंस है, उसकी ज़िंदगी की भी गल होगी कि तुम अपने अपने सफ़र को जारी रखो, ऐसे हम सफ़र छड़ के चला जाता तो व्हाट डू यू थिंक ऑफ दैट, इतना घर वाला नहीं सका रहता। बट मेरे एक चीज़ दसो, इंडस्ट्री ने अप्रोच नहीं किया पिंकी नू कि जदों, क्योंकि साढ़े पंजाब च की होंगे आ, चलो हर किसी सिनेमा चाहता होंगे किसी का एक गाना चल जाए, किसी का एक फिल्म चल जाए, हूँ जिमें जिमें गाँव चलिया भी सागर की वोटी लेंदे इंडिगा चला इंटरव्यूज है, ये हमेशा क्वेश्चन आया। बट मैं उत्थे ये गल कही है कि देखो जी, एक तो उन जिन्हें भी ये गाना इन्फ्लुएंसर सीगे जिन्होंने फेमस किया, उन्होंने बहुत अच्छी गल है कि जेडे आर्टिस्टा नु दोबारा तो काम मिल गया, दोबारा तो है ना बंदे एक अच्छी रोटी रोजी च पै गया। एंड मेन सब तो इंपॉर्टेंट गल है कि जिन्हें भी कुड़ियां है स्पेशली गर्ल्स, वो दोबारा गड्डी सीख लैणगियां एंड दे बिकम गुड ड्राइवर्स, गड्डी भी इंडिका सीखणगियां अगलियां। देखो इंडिका होवे जो मर्जी होवे, एंड टाटा वालिया नु टाटा भाजी नु जाना चाहिए ना इंडिका चला, हुण ड्राइविंग नु उन्होंने एक प्रमोट करता है, कभी सोचा सीगा कि आम तुसी गर्ल्स नु, मोस्टली गर्ल्स हुण जिहड़ियां जॉब प्रोफेशनल्स है जां जो मैट्रो सिटी च रह रही हैं, क्योंकि उन्होंने गड्डी तो बिना नहीं सरदा। पिंडां दे विच तुसी देखो अज भी जिहड़ियां 50% फीमेल्स नु कार वगैरह नहीं चलानी आउंदी, स्कूटी नहीं आउंदी, बट इस गाने तो बाद ओह भी पंगा तां लैणगीआं ना, एंड इट्स अ प्लस पॉइंट प्रमोशन। देखो अंदर इक दे लाइन बड़ी घैंट मारदा, कहिंदा वी ना खब्बे खब्बे हत्थ नाल दब के क्लच गोरी ए नी सज्जे पैर नाल मार दे ब्रेक। जिन्ने भी फॉलोअर है ध्यान रखियो कि जिहड़ा ऑटो गड्डी है ना राइट पैर ही वरतियो, खब्बा पैर की जी दा ज्ञान सुन लो एदां ही चलियो। नहीं नहीं मैं उही गल करदी आ कि जिहड़ी ऑटो गड्डी है वह खब्बा पैर नहीं यूज करना, उहदा पता होवे कि वह गाड़े नाल तुसीं उत्थे होर ही अपना कुछ कराई बैठे हो। हुण मैं तुहानूं जिवें गल तुहानूं सवाल पुछा, मैं इंडस्ट्री ने उस तों बाद तुहानूं अप्रोच नहीं कीता, उस तों बाद कदी मौके आई आ इंडस्ट्री ने जिससे मैं भी इग्नोर करके चले कि भाई नहीं यार। चलो नहीं, विच मौकेज भी आए, कोई ऐसी गल नहीं होंगी, बट ठीक है कि कई कई बार मैंने ये लगता कि जो आज तक मैं अचीव किया मेरा जिंदगी का 10% या 90% येट टू कम है ना, बिकॉज हूँ आई एम गैटिंग इन US की कुछ मेरे हॉलीवुड्स के भी मेरी अपॉइंटमेंट्स है। देखो जिंदगी रुकन का नाम नहीं, एवरी मूवमेंट तुम फाइट करते रहो। देखो इफ आई मैं बहुत वड्डी गल करती है कि जब शाहरुख खान भाजी है राइट, ही इज अ बिग किंग खान, ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਵੀ ਦੇਖ ਲਓ ਵੈਨ ਐਵਰ ਹੀ ਇਜ਼ ਮੀਟਿੰਗ ਟੂ ਐਨੀ ਵਨ ਹੀ ਆਲਵੇਜ਼ ਸੇ ਹੇ ਆਈ ਐਮ ਸ਼ਾਹਰੁਖ ਖਾਨ। ਮਤਲਬ ਉਹ ਦੇਖ ਲਓ ਇਸ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਬੰਦਾ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਉਹਦੀ ਇੱਕ ਸੋਚ ਹੈ ਕਿ ਹਰੇਕ ਬੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਸਕਦਾ, ਤਾਂ ਨੋ ਵਨ ਨੋਜ਼ ਯੂ, ਦੈਟਸ ਵਾਈ ਤੁਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਟਰਗਲ ਜਾਰੀ ਰੱਖੋ ਅਤੇ ਮੂਵਮੈਂਟ ਕਦੀ ਵੀ ਬਦਲ ਸਕਦੇ ਆ। ਪਰ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕੁਦਰਤ ਹੈ, ਕੁਦਰਤ ਦੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਸੱਚਾਈ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਜਦ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਬਾਬੇ ਨਾਨਕ ਦੀ ਵੀ ਬਾਣੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਜੋ ਜੋ ਇਨਸਾਨ ਕਿਰਤ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਉਹਦਾ ਫਲ ਮਿਲਦਾ ਹੀ ਮਿਲਦਾ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਮਿਹਨਤ 'ਤੇ ਲੱਗੇ ਰਹੋ ਐਂਡ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅਚੀਵ ਕਰ ਜਾਓਗੇ, ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਬਾਈ ਗੋਡਸ ਗ੍ਰੇਸ ਆਮ ਅ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਐਕਟਰ, ਜਿਵੇਂ ਸਿੰਗਿੰਗ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, ਮੈਂ ਦੂਰਦਰਸ਼ਨ ਸਿੰਘ ਵੀ ਕੀਤਾ, ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਬੱਬੂ ਭਾਈ ਦੇ ਆਹ ਚੱਕ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ 'ਚ ਵੀ ਗਾਇਆ, ਬਟ ਫੋਰ ਸਿੰਗਿੰਗ ਆਈ ਵਿਲ ਸੇ ਕਿ 10 'ਚੋਂ ਮੈਨੂੰ 5-6 ਨੰਬਰ ਹੀ ਮਿਲਣੇ ਚਾਹੀਦੇ, ਬਿਕੋਜ਼ ਜੇ ਸਿੰਗਰਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਲਤਾ ਜੀ ਰਾਈਟ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਦੀ ਹਾਂ, ਨੁਸਰ ਜੀ ਨੂੰ ਸੁਣਦੀ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਸਿੰਗਿੰਗ ਉਸ ਦੇ ਆਰ ਦਾ ਸਿੰਗਰਸ, ਵੀ ਆਰ ਅ ਫੋਕ ਸਿੰਗਰਸ, ਅਸੀਂ ਉਸ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਰੱਖਾ। ਆਈ ਐਮ ਅ ਗੁੱਡ ਐਕਟਰਸ, ਆਈ ਐਮ ਅ ਗੁੱਡ ਓਰੇਟਰ, ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨਲ ਸਪੀਕਰ, ਇਹ ਮੈਂ ਕਹਿ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਤਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਪੀਪਲ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਏਟ ਯੂ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਐਡਮਿਟ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਡੋਂਟ ਮਾਇੰਡ ਕਿ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵਿਊਅਰਸ਼ਿਪ ਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿੰਦੀ ਕਿ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੇ 'ਚ ਖਾਮੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਪਲੀਜ਼ ਉਹਦਾ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਸੁਧਾਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਹਾਓ। ਐਂਡ ਹੁਣ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਥੋੜ੍ਹੇ ਸੁਣਨੇ ਚਾਹਾਂਗੇ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਚਾਹੂੰਗਾ ਜ਼ਰੂਰ ਮਾਈ ਸ਼ਾਇਰੀ ਬੁੱਕ ਆਏ, ਸੋ ਪਿੰਕੀ ਕੀ ਸ਼ਾਇਰੀ, ਸੋ ਯੂਨੀਸਟਾਰ ਨੇ ਪਬਲਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਮਾਈ ਸ਼ਾਇਰੀ ਬੁੱਕ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਐਮਾਜ਼ੋਨ ਤੋਂ ਇਹਨੂੰ ਬਾਏ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਮੇਰੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਮਾਰਕੀਟ ਪਲੇਸ 'ਤੇ ਵੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਯੂਨੀਸਟਾਰ ਦੀ ਵੈਬਸਾਈਟ 'ਤੇ ਵੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਵੈਰੀ ਸੂਨ ਕਿ ਕਾਫੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਫੈਨਸ ਲਈ ਲੈ ਕੇ ਆਊਂਗੀ। ਮੈਂ ਚਾਹੂੰਗਾ ਜ਼ਰੂਰ ਕੁਛ, ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਲਿਖਾਰੀ ਵਾਸਤੇ ਪੂਰੀ ਕਿਤਾਬ ਵੀ ਬੜੀ ਯੂ ਨੋ ਸਪੈਸ਼ਲ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਬਟ ਮੈਂ ਦੋ ਸ਼ਾਇਰੀਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਰੀ 'ਤੇ ਹੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਵਟ ਸ਼ਾਇਰੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਰੀ 'ਤੇ ਹੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਕਹਿਤਾ ਸ਼ਬਦੋਂ ਕਾ ਤਾਲਮੇਲ ਹੋਤੀ ਹੈ ਸ਼ਾਇਰੀ ਦੋਸਤੋ, ਨਾ ਖਤਮ ਹੋਣੇ ਵਾਲੀ ਉਮੀਦ ਹੋਤੀ ਹੈ ਸ਼ਾਇਰੀ, ਅਲਫਾਜ਼ ਕੀ ਤਰੰਗੋਂ ਕਾ ਸੁਰ ਹੋਤੀ ਹੈ ਸ਼ਾਇਰੀ, ਅਧੂਰੇ ਪੰਨੋ ਕੋ ਪੂਰਾ ਕਰਨੇ ਵਾਲੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਸ਼ਾਇਰੀ, ਦਿਲ ਕੇ ਜਜ਼ਬਾਤ ਕੋ ਕਹਿਣੇ ਵਾਲੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਸ਼ਾਇਰੀ, ਇਨਸਾਨ ਕੀ ਰੂਹ ਕਾ ਦਰਦ ਸਹਿਨੇ ਵਾਲੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਸ਼ਾਇਰੀ, ਹਰ ਕਿਸੀ ਕੇ ਬਸ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਹੈ ਸ਼ਾਇਰੀ, ਸਾਹਿਲ ਹਰ ਕਿਸੀ ਕੇ ਬਸ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਹੈ ਸ਼ਾਇਰੀ,
बातचीत पर कुर्बान करने वाली होती है शायरी। पिंकी मोहब्बत प्यार इश्क आदि का नाम होती है शायरी। दुनिया तक अमर रहने वाली सबको अपना कहने वाली होती है शायरी। बिखरे ख्यालों को सपनों में बदलने वाली होती है शायरी। पिंकी हर पहलू में अपने आप को मुकम्मल करने वाली होती है शायरी। मुकम्मल करने वाली क्या बात है जी, क्या बात है। शायरी जिहड़ी बुक है तो लोगों नूं भी लगे कि शायरी बारे में काफ़ी कोरले इच कलम है, तसव्वुर है। अच्छा एक मैं मतलब ऊंट ते भी लिखा होया हकीकत, माँ ते लिखा होया, उस मेरे ते मेरे मदर की फोटो है, ठीक है। फिर उदी माँ की खुशी ते लिखी हुई है गल। एक मुंडा उदास मुंडे ते लिखा होया कि कितना एक आदमी और सब ते मतलब छोटे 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 मैं ऐसे पैटर्नस लिखे हुए है। उदे विच जिंदगी का मैं शुक्रिया भी किया होया मैं तुहानू। पर जदों मैनू ये लगता कि फैनस बड़े इच्छुक होंदे कि प्यार की गल चले, साहिल भी बड़ा मतलब टची है कि हाँ हाँ मैम तो इश्क तसव्वुर गल करती है कि जो इश्क बारे सोच थोड़ी की कहती है। इश्क की सोच की कहती है कि उसने हमारी जिंदगी का इस्तकबाल क्या किया कि साड़ी जिंदगी च वेलकम की किया कि हमारी रूह को हमारी जान से दूर कर दिया। हमारी नवाजश ए मुक्तसर ने कुछ ऐसा किया कि तुम्हारी नवाजश ए मुक्तसर तेरी बेरुखी ने कुछ ऐदा किया कि हमने खुद को तराश कर कोहिनूर कर दिया कि हमारा बस एक ही कसूर था तुम्हारे लिए हमारा फितूर था। पिंकी की तसव्वुर में तुम्हारी तस्वीर थी, ना जाने खुदा ने बनाई हमारी क्या तकदीर थी। मन ने बहुत से तदबीर खुद को मनाने के लिए किए पर कम्बक इश्क के आगे पिंकी ने हाथ खड़े कर दिए। कहते एक मुकम्मल जहां का सपना तुम्हारे साथ देखना है दोस्तों, एक मुकम्मल जहां का सपना तुम्हारे साथ देखना है। फिर दुनिया को अलविदा कह फिर दोस्त की बाहों में जा बसना है। रहती दुनिया तक हमारे मोहब्बत के किस्से जवां होंगे, पूरी कायनात का जर्रा जर्रा हम पे हमेशा मेहरबान होंगे। हम पे क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है जी, बहुत अच्छी। ये लास्ट लाइंस है वो लवर्स लई है कि मतलब दुनिया नू अलविदा कह कि असी जो लवर्स अज होए है मतलब जिन्हें मैं लवर्स की गल की है कि श्री फरिया सोनी जिन्हें भी होए है तो कहते कि दुनिया नू अलविदा कह फिरदौस दियाँ बाहां जन्नत चले गए। फिर वो कहते कि यह मुकम्मल जहान का सपना असी देखिया सी। फिर कायनात का जर्रा जर्रा हमेशा उन्हां दियां गल्लां अज भी करदा ना, वो मुहब्बत दे किस्से जवां होंगे कि हमेशा जिंदगी रहिंदी दुनिया तक उदा का जिक्र चलूगा। हुण पढ़न वाले का नज़रिया जो मैं लिखिया बड़ी डीपली इनू मैं लिखिया कि उन्होंने रख के कि इश्क एक इश्क की सोच की हो सकती है कि दिस इज़ हाउ मतलब काफ़ी हुण आपां जिंदगी दे गल कर सकते हैं कि हुण ऐ दा इनफ्लुएंस मुतासिर होना किसी चीज़ तो प्रभावित होना। पर मैं ज़्यादा ना समझ लैंदी, मैं जिंदगी ते तुहानू कुछ सुनानी है कि कि एक मैं गल करती हुंनी हां कि जिवें रुत्तां नूं मैं काफ़ी इहदे नाल कहता जिंदगी बारे लिखते हैं। कहता शायरा लिखती है कि जिंदगी का खेल है निराला, कि जिंदगी का खेल है निराला। एक तरफ भूख है और दूसरी तरफ है खून का प्याला। एक तरफ भूख है दूसरी तरफ है खून का प्याला। जीने को जिंदगी कहते हैं दुनिया वालों, तो क्यों ना जीते जी ही जिंदगी को जी लें। एक दूसरे को जिंदा जिंदा जी ही एक दूसरे को जिंदा ही मिले और बात कर ले। मरने के बाद तो रस्म रिवाज के बहाने भी आओगे। कहता मरने के बाद तो रस्म रिवाज के बहाने भी आओगे, क्यों ना जिंदा रहते तुम पिंकी का दिल बहलाओगे। असली जीवन तो जीते जी और मिलने का असर है। जीवन के बाद तो एक बंदे सब कार्य और पूजा बसर है। कि दिस इज हाउ इट इज गोइंग, कि जीवन के बाद तो बंदे सब कार्य और पूजा बसर है। पिंकी जो गिले शिकवे सब जीते जी ही खत्म कर। जीवन के साथ जिंदगी जीने के लिए पल पल ना मर। जो मन के अरमान है कर दे पूरे, सबको पिंकी की बातों से हर दे। तो दिस इज हाउ कि जो जिंदगी का अधूरापन जींदे जी कंप्लीट कर लो। तो मतलब लाइफ इज जिवें मैं मोस्टली अपनी अपनी सोशल मीडिया के भी यही कहनी हूँ अक्सर जिते भी मेरे कुछ इवेंट्स होंगे आ कि जिंदगी जाने लिए गुजारन लेनी, गुजरे पलों कभी अपने आप का समय ना गुजारो। बिकॉज जो पास्ट है वो एक गुजरिया वक्त है, प्रेजेंट से ही जाना। तो आने वाले जोड़े वक्त का आप सोचते रहने इन फ्यूचर मैं ये करूँगा, हाँ तुम सोच रखो बट तुम वो पल पल ना मरो, अज का समय ना बर्बाद करो। कहता गुजरी हुई जिंदगी क्या मेरे दोस्त कभी याद ना कर, जो तेरी तकदीर में उसकी फरियाद ना कर। जो होना है वो तो होकर ही रहना है, इसलिए कल की फिक्र में
कहता आज की शाम आज का समय बर्बाद ना कर, दिस इज़ हाउ लाइफ इज़ गोइंग टू बी। कि और मैनू यह होंगे कि कोई इन्ना अमीर नहीं होंगे जो गुजरिया वक्त खरीद सके, तो कोई इन्ना गरीब नहीं होंगे कि आने वाला वक्त ना चेंज कर सके अपना। सो लाइफ तुसी किस घरे पैदा हुए वह मैटर नहीं करता, तुसी जींदे जी अपने लिए की किया वह बहुत इंपॉर्टेंट है। बिकॉज मैं सब तो हैल्दी तो वैल्दी बंदा वह मानती हाँ जिदे ये अंग पैर ज नैन प्राण स्वस्थ है, दिस इज़ आओ। बिकॉज देखो मैं बहुत लोगों अपने मैं बड़ा एक्सपीरियंस वी हैड अ लॉट ऑफ कॉन्टैक्ट्स इन लाइफ, बड़े तरह के लोग तुम्हें मिलते हैं। मतलब आप लगता ना जो अमीर बंदा बड़ा खुश होगा, पर मैं बहुत अमीर डिप्रैस भी देखिया। मतलब उत्थे फिर पैसा तुसी देखो ना, पैसा सब कुछ नहीं खरीद सकता। तुहाडे जिहड़े दोस्त है जिवें दो जिंदगी जीउण लई ना दो चार चीज़ां जरूरी है। बिकॉज जिवें इक आ गई जिहड़ी बुक है, तुसी जे मतलब दोस्तां दा टाइम लग्गिया तां पढ़िओ, नहीं तो उहदे विच दो चार मेन मेन मैं तत्त दस दिंदी हां कि तुसी जिंदगी जिहड़ी है तुसी उहनूं किस लई जीउंदे हो, वट इज़ योर मोटिव फॉर लाइफ, कि तुसी जिंदगी क्यों कट रहे हो। यू बिकम सिंगर आइदर यू बिकम कुछ है, पर उहदे लई बड़ी प्रैक्टिकल चीज़ है कि तुहाडा बैकअप होना चाहिए। पैसा बहुत जरूरी है अपनी सर्वाइवल लई, उन्ना क पैसे नूं प्यार करो जां उन्ना क एक बार जोड़ के रख लो आप कह सकते हैं। उस तो बाद तुसी आपा ह्यूमन है, आपा मतलब शैतान नहीं बना के भेजा रब ने, आपा नू एक इंसान बना के भेजा। इंसानियत कदी नहीं मरती अपने, जब आप कह दें आप अवॉयड कर दें अपने आनू, बट आपा नू इंसानियत आती है। उदे विच तुहाडे च ना अपने फ्रेंड्स नू मिलना जुलना बहुत इंपॉर्टेंट है। बिकॉज बहुत सारिया स्टडीज़ भी हुई मैडिकल एसोसीएशन च, वो कहिंदे कि एक 12-15 साल की एक स्टडी सी मतलब अमेरिकन यूनिवर्सिटी, वो कहिंदे कि कुछ वो लोगों नू उन्होंने देखा कि जेडे दोस्तों नाल डेली मुलाकात करते मिलते जुलते सके है ना, तो जेडे एक लोग कल रेंदे अपने आप च रेंदे सी बस बैक टू बेसिक्स, काम ते जाना फिर वापस आ जाना, फैमिली थोड़ा बहुत टाइम दिता अपने आप दे विच जिहड़ा उन्होंने कहना। बट कहिंदा जेडे दोस्तों नाल टाइम बिताते ना उन्हां दी लाइफ स्पैन ज़्यादा सी, जेडे कल रेंदे सी उन्हां दी ज़्यादा नहीं सी। बिकॉज वो अंदरों अंदर ही भरे पीते पए सी। जां तुसी एक अपना एक्सट्रा को करिकुलर एक्टिविटी दोस्त बना लो, वट्स एक्स वाई जेड कुछ भी हो सकता। बिकॉज वैन यूर माइंड इज़ गैटिंग रिस्टोर्ड ना उत्ते मतलब जो कॉर्टिजल हारमोन है एक राइट, वो कहना स्ट्रैस हारमोन है, वो स्ट्रैस मतलब बूस्टर नहीं, स्ट्रैस नू सप्रैस करता कि होर स्ट्रैस ना हो। मतलब जो तुम मैडिकल लाइन एसोसीएट करो, वो ये है कि तुम वो 24 घंटे ही जो मतलब थोड़े तो अंदर वह बल्ब जगता ही रहता। क्यों जगता? क्योंकि तुम इन्ना ज़्यादा स्ट्रैस हो, ठीक है। मतलब थोड़ी बॉडी रिएक्ट करती है, जब तुम्हें कोई एलर्जी होंगी तो एकदम आप कहते नहीं तो कोल्ड हो जाता फ्लू, इट मीनस थोड़ी बॉडी हैल्दी है। तो एक दिन जो 24 घंटे वो रिएक्ट कर, एक दिन वो छिक्का मारना तो कोल्ड छड़ दूगी, बिकॉज थोड़ी बॉडी इन्ना अडैप्ट कर लिया अपने आप को। उदा तुम माइंड ना उन्होंने फ्री छड़ो, एक समंदर का पानी जिमें बह रहा उवें अपने जज्बातों में बहन दो। अगर थोड़ी कोई गल नहीं सुनता नो मैटर दोस्तों, तुम कोई सॉफ्ट टॉय है जरा घर उन्होंने अपना दोस्त बना सकते हो, वह गल्ला कर सकते हो, उन्होंने नरिश कर सकते हो, तुम अपने जज्बातों को बहन दो। क्योंकि जौंदे जी जज्बातों का बहना बहुत जरूरी है। क्योंकि जित अजकल दी मैं दुनिया नू देखिया वो एंगजाइटी डिप्रेशन स्ट्रेस क्यों जा रहे, छोटे छोटे बच्चों नू हार्ट अटैक्स क्यों आ रहे हैं, जां वो कई कई बार मतलब चिड़चिड़े क्यों हो रहे, दीज ऑल रिस्पैक्ट्स फॉर ब्रेन राइट। वो कभी कोई मेंटल एबिलिटी की गल नहीं करता। बिकॉज मैं मीडिया के राही भी ये गल करना चाहूँगी, तो मीडिया वाले भी कहना चाहूँगी कि जेडे मेंटली सैशनज होंगे ना उन्होंने मैक्सीम सपोर्ट करो। बिकॉज आने वाला टाइम है ना जो इस चीज़ पर ही फोकस होने वाला। बिकॉज लोगों की हूँ फिजिकल वीकनेस नहीं आती ज़्यादा, जिनी मैंटल वीकनेस आने लग गई। चंगा भला बंदा बिकॉज उन्होंने ना एक तो 6 फुट के बंद कह दो कि तू मतलब तेन तू कुछ नहीं कर सकता, वो 4 फुट का बन के बैजू एक तरह का। मतलब वो ना एक माइंड सैट ही इदा का, मन में ही तुम हराता। कहता जो कोई मन हार गया, अच्छा एक 4 फुट के बंद इन्ना कॉन्शियस हूँ, इन्ना ज़्यादा कॉन्फिडेंस हूँ, एक 6 फुट के बंद पेड़ मार के भज जाता क्योंकि कुछ कॉन्फिडेंस हूँ। वो ए नहीं डरता कि मैं सिट लूगा, बट वह कॉन्फिडेंस इन्ना बूस्ट हूँ, वो अंदर ही इन्नी एबिलिटी होंगी। दिस इज़ हाउ इट इज़ गोइंग टू बी। बिकॉज लाइफ इज़ मैंने ये लगता कि बहुत सोहनी है जिंदगी, वह शुक्रिया करो जिंदगी का। रब ने तुहानू सेम ब्लड सेम जिहड़े साह बना के भेजे। एंड यू बिलीव साहिल कि जिहड़ी नैचुरोपैथ दे विच मैं पढ़ रही हूँ, उस एक लिखा है 80 जे डॉक्टर्स कहते 80% पीपल डाई नैचुरल डैथ। उसका रीज़न की है? बिकॉज अपनी बॉडी 20% एसिडिक एंड 80% एल्कलाइन है, तो 20% तुसी दिन च एसिडिक कोई भी चीज़ खा सकते, 80% एल्कलाइन खाना। आप उल्टा करते हैं, आप 20% एल्कलाइन खाने जिन्होंने आप नैचुरल फूड या कुछ, 80% आप एसिडिक खाने, फिर तुम कि कह सकते हो कि तुम्हारी बॉडी फिट रह जाए। फिर तुम कहने नहीं नहीं हमारा हैरिडिटी ये था, उसने ऐसा कुछ कर दिया, उसकी प्रॉब्लम थी, जहाँ मतलब वी आर सेइंग कि भगवान ने ऐसा कुछ नहीं, वो बंदे के हाथ है।
जिहड़े दुख दर्द रब नहीं बना के भेजदा, रब दा बेचारा इन्ना चंगा सुनदा सारियां चीज़ां, क्योंकि जो इंसान इन्ना कमज़ोर हुंदा है उन्हूं कोई नहीं, रब नूं ही गालां कढ़दा, तू मैनूं ऐ कीता, तू मेरी किस्मत माड़ी करती, एक्स वाई जेड, मतलब तुसीं सोचो कि यार तुहाडे तों की गलतियां होईयां, जे तुसीं गलतियां कर सकदे उहनूं सुधार भी सकदे हो, तो दिस इज़ हाउ मैनूं लगदा कि जिहड़ी इह पिंकी की शायरी है ना, इह सारे जरूर पढ़ो, ते पिंकी जी दा असल रूप इन्ह शायरिया के इस डायरी के बयान इन्होंने बड़े बखूबी तरीके किया, क्योंकि मैं ऑलरेडी पढ़ चुकिया वहाँ, तो अज पूरी की पूरी इन्होंने प्लैनिंग की हुई थी कि जिदा का शायरी का कवर आ उदर ये सूट पा के आएगी एंड इट इज ए कोइंसिडेंस, क्योंकि मेरी एक दो इंटरव्यूज इदा सेम, मतलब पर इन्हों बहुत बेनीफिट हो गया, सेम सूट मैच हो गया है ना, सो कॉन्वर्जेशन मैंने बहुत सोहनी लगी, इनफैक्ट असं चाहते थे कि उन्होंने कभी इदा की मुलाकात हो, एंड थैंक यू सो मच फॉर द टाइम, एंड हुण अगली मुलाकात करदे आ कुछ नवीं चीज़ां दे नाल। बिल्कुल बिल्कुल, थैंक्स अ लॉट टू ऑल माई ऑडियंस न्यूज़ 80 नाल दा, ते अपने जिहड़े होस्ट साहिल दा, बिकॉज हसाउण दा बहुत मुंडा है ना, एंड अच्छी चीज़ है, कहिंदी रूह दी खुराक हसना चाहीदा हैगा, ते मेरी एक बड़ी टैगलाइन है जिहड़ी तीन शब्द है, दैट इज़ मैं मोस्टली रिवील करदी अपने फैनस नूं, दैट इज़ एच के आर, कहिंदे उह तीन शब्द अक्सर जिंदगी बदल सकदे, ते कईआं दी जिंदगी बदली भी है मैनूं थ्रू कमेंट्स, मैनूं थ्रू मेल्स राहीं भी लोकां ने भेजिया, तो मेरा पिंकी संधू एस पिंकी मोगल इज़ माई फैन पेज, तो वह है कि एच के आर का मतलब हमेशा खुश रहो, कामयाब रहो, आबाद रहो दोस्तों, सो कहिंदा जब खुशी मिलती है, जिवें साहिल खुश रहिंदा राइट, उदो कामयाबी आनी शुरू हो जाती, जो कामयाब हुंदा तां बाद तां बंदा रहिंदा ही रहिंदा, दिस इज़ मतलब लाइफ नूं जिन्ना तुसीं सिंपल रखोगे, जिन्ना तुसीं सिंपलिसिटी वाल जाओगे, उन्नी जिंदगी सिंपल है, अच्छा जिन्ना तुसीं उहनूं क्रूशियल बनाओगे, जिन्ना तुसीं मतलब अजकल लोग बड़ा ब्रांड्स के चक्करां च पैंदे आ, मैनूं लगदा कि मैं बहुत घट ब्रांड्स वाल गई हूँ, वो मैनूं ना बड़ा लगता यार इतने पैसे ब्रांड्स में खर्च, इसमें तो मेरा ये आ जाता है, एंड इट इज़ अ रियलिटी, मतलब वो की है कि तुहानू सोहणे जां सुहप्पण लई मतलब किसी ब्रांड की मतलब पर्सन इट सैल्फ इज़ अ ब्रांड, उहदे लई ब्रांड हुंदा अपना, हाँ उहदे लई तुसीं देखो जिहड़े जिहड़े वड्डे वड्डे हुण मतलब अपनी गल आप ब्रांड, मतलब देखो कौन नहीं जानता इन्हां नूं, मतलब दैट्स रियली बाय गॉड ग्रेस बहुत अच्छी गल है, बट तुसी अपने आप नूं ना मैनूं अपने थॉट्स ना क्लीयर होना सीखो, दो तीन चीज़ां हैं मैं, क्योंकि मीडिया बहुत वड्डा मतलब प्रपोजल हुंदा है लोकां तक गल पहुंचाउण दा, बिकॉज अज मेरे नाल अज मुलाकात है, तुसी बहुत लोकां नाल मुलाकात करदे हो, तो मीडिया ऑल द टाइम कहिंदा वगदा पाणी है, ठीक है वो रुकण वाला पाणी, उहदे विच आपां ना छोटे छोटे इदां दे टॉपिक्स जे लोकां तक पहुंचाउंदे रहिण, क्योंकि देखो जिहड़े लोक बेचारे घर ही हुंदे आ फ्री टाइम, वो मीडिया नूं देखदे आ, ते जिहड़े हुण अजकल जिवें छोटी छोटी रील्स बनदियां उहदे विच बहुत लोग अच्छा मोटीवेट होकर अपनी चीज़ चेंज कर सकते, तो दिस इज़ आओगी जी, मीडिया एंड सोशल मीडिया इज़ एज इक्वल, असीं सोशल मीडिया राहीं अपनी गल रख दें, तो चलो हुण मीडिया न्यूज़ 18 दा असीं थैंक्स करते हैं कि साडे कोल अप्रोचेबल है, थैंक यू सो मच, एंड तुहाडी जरूर ये गल्लां बातां लोग बहुत वधिया तरीके नाल पसंद करनगे, एंड अगली मुलाकात हुण वधिया गाणियां दे नाल या कुछ प्रोजेक्ट्स दे नाल कर, बिल्कुल डेफिनेटली वेरी सून सा मैनूं लगदा हुण न्यूज़ 18 दे राही बड़े प्रोजेक्ट्स दी मैनूं कॉल आ जूगी, पर मैनूं फोन दस दी साहिल जी दा जिदा आया, मैं जरूर दस, रियली इट वाज बिल्कुल बिल्कुल, मैं पहला भी हुण इहनूं ट्रांसफर करके हटी हां, फिर तां परमानेंटली ट्रांसफर होणी है, बहुत अच्छी गलबात रहूगी, एंड रियली इट वाज नाइस कन्वर्सेशन विद न्यूज़ 18, बहुत अच्छा लग्या, एंड बड़ी अच्छी गपशप वाली मुलाकात सी, ते बड़ियां जो मैं गल्लां रखना चाहुंदी सी अपने पहलू मैं रखे भी, जो मैं किताब च गल्लां कीतियां वो भी मेरियां बहुत गल्लां बातें सुनियां, तो जांदे जांदे कहिंदा ओ गए सज्जन ओ गए लंघ गए दरिया सा रज ना गल्लां कीतियां साडा मनो ना लथड़ा चा, दिस इज हाउ, सो कीप स्पोर्टिंग आइज योर पिंकी संधू, पिंकी मोगल तुहाडी नमाड़ी जी पिंकी संधू, सो कीप स्पोर्टिंग एच के आर, हमेशा खुश रहो कामयाब रहो, सत श्री अकाल, खुदा हाफिज, शब्बा कहरे वी आर, ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ, ਅਤੇ ਇਹ ਸੀਗੀ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪਿੰਕੀ ਸੰਧੂ, ਉਹ ਪਿੰਕੀ ਮੋਗੇ ਵਾਲੀ, ਆਈ ਹੋਪ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਕੋਨਵਰਜੇਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗੀ ਹੋਏਗੀ, ਕੋਮੈਂਟ ਸੈਕਸ਼ਨ 'ਚ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸਿਓ, ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਿਵੇਂ ਦੀ ਲੱਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਇਟ ਫੋਰ ਨਾਓ, ਸੋ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।